यहाँ पर कौन है ये बच्चों? अरे ये तो हल्क भाई। अरे हल्क भाई क्या कर रहे हो? और ये क्या? अरे इसके देखो पास में 2 टायर हैं, ट्रैक्टर के टायर। इस वाले ट्रैक्टर के ये देखो एकदम नए टायर बदलवाए हैं, बहुत बढ़िया। और इन दोनों टायरों को हल्क भाई पता नहीं ट्रॉली में धर के कहाँ ले जा रहे हैं। अरे हल्क भाई कहाँ ले जा रहे हो टायर को? अरे बाय मैं इन टायरों में हवा भरवाने के लिए ले जा रहा हूँ। हल्क भाई कह रहे हैं कि इन दोनों टायरों को हवा भरवाने के लिए ले जा रहे हैं ताकि फिर से काम कर सके। बहुत बढ़िया। चलो हल्क भाई ट्रैक्टर में बैठो और हम इन टायरों को लोड कर देंगे। हाँ भाई चलता हूँ। अरे चलो तो चलो तुम हल्क भाई ट्रैक्टर में बैठो यहाँ पर सीट पर। बहुत बढ़िया। हल्क भाई तो आज ट्रैक्टर चलाएंगे और इन दोनों टायरों को ट्रॉली में लोड करेंगे हवा भरवाने के लिए। चलो टायर पहले इसको करेंगे लोड। बहुत बढ़िया। और चलो दूसरा वाला टायर भी लोड हो गया। ये देखो बहुत बढ़िया। चलो अब इनमें हवा भरवाने चलते हैं हल्क भाई। चलो लेकर चलो ठट। अरे रुको, ये क्या? देखो तुम्हारे ट्रैक्टर के आगे क्या आ गया? अरे नीचे उतरो हल्क भाई, क्या हो गया यहाँ पर? चलो देखो यहाँ पर क्या हो गया। ओह नो, ये तो एक देखो तुम्हारे जैसा ट्रैक्टर है लेकिन इसका तो एक्सीडेंट हो गया है। और किससे हो गया? ओह नो, ये क्या? ये तो डंपर है, इसका तो एक्सीडेंट हो गया इस वाले ट्रैक्टर से। और ये क्या? इसका बड़ा वाला पहिया तो यहाँ पर पड़ा हुआ है। ये किसका ट्रैक्टर है? ओह, ये तो इस वाले आदमी का ट्रैक्टर है और ये तो बहुत उदास बैठा है क्योंकि इसका एक्सीडेंट हो गया ट्रैक्टर के साथ। ओह नो, ये देखो यहाँ पर और भी डंपर है, इनके साथ भी एक्सीडेंट हो गया है। चलो कोई बात नहीं है, इस वाले ट्रैक्टर को हम साइड कर देंगे। चलो उदास मत होना, नया ट्रैक्टर लेकर आ जाना। चलो तुम यहाँ पर बैठ जाओ और इस ट्रैक्टर को यहाँ से हटाएंगे। चलो यहाँ पर आ जाओ और इस वाले पहिए को भी। चलो बहुत बढ़िया। और इनको भी यहाँ से उठाएंगे। चलो पहले इस वाले डंपर को उठाएंगे। ओह नो, ये क्या? इसका तो टायर निकल गया। चलो इसका टायर जोड़ेंगे। चलो पहले इसको टायर सेट करते हैं यहाँ पर। ये देखो बहुत बढ़िया। चलो डंपर तुम तो जाओ, तुम्हारा टायर जुड़ गया। जाओ बहुत बढ़िया। वो डंपर तो चला गया। चलो तुम भी जाओ डंपर, जाओ धीरे बहुत अच्छे। और चलो तुम भी जाओ। यहाँ से तो देखो सभी गाड़ियाँ चली गई, ट्रैक्टर और ट्रक का एक्सीडेंट हो गया था। चलो हल्क भाई चलो टायर भरवाने में हवा। चलो आ जाओ और ट्रैक्टर को लेकर हवा भरवा कर ले आना। जाओ लेकर जाओ इनको, धीरे जाओ, दोनों टायरों में हवा भरवाना। जाओ लेकर जाओ। हल्क भाई तो चले गए। बहुत अच्छा, आज कार्टून में इतना ही। बाय बाय।